हेलो डियर स्टूडेंट्स, हेल्थ केयर लेवल 2 के आज के सेशन में आप सभी का स्वागत है। आज हम यूनिट 2 का सेशन 6 डेमोस्ट्रेट द नॉलेज ऑफ ब्रीदिंग एंड कफिंग एक्सरसाइज के बारे में पढ़ेंगे। व्हाट इज़ ब्रीदिंग? ब्रीदिंग क्या है? ब्रीदिंग इज़ द प्रोसेस ऑफ मूविंग एयर आउट एंड इन द लंग्स। सांस लेने की प्रक्रिया को हम ब्रीदिंग कहते हैं। इसमें हवा को फेफड़ों के अंदर और बाहर ले जाने की प्रक्रिया होती है। नॉर्मल रेस्पिरेशन रेट 16 to 20 ब्रीथ पर मिनट इन अडल्ट। नेक्स्ट है पर्पज ऑफ ब्रीदिंग एंड कफिंग एक्सरसाइज। कफिंग और ब्रीदिंग एक्सरसाइज के क्या उद्देश्य हैं? फर्स्ट है इम्प्रूव वेंटिलेशन, वेंटिलेशन को सुधारना। सेकंड है स्ट्रेंथन एंड इम्प्रूव द एफिशिएंसी ऑफ रेस्पिरेटरी मसल्स, रेस्पिरेटरी मसल्स को की जो क्षमता है उसको स्ट्रॉन्ग करना और उसको इम्प्रूव करना। थर्ड है प्रमोट रिलैक्सेशन एंड रिड्यूस एंग्जाइटी, विश्राम को बढ़ाना और डर और चिंता को कम करना। नेक्स्ट है प्रिवेंट्स पल्मोनरी कॉम्प्लिकेशन, लंग्स और पल्मोनरी में जटिलताओं को रोकना इन एक्सरसाइज का उद्देश्य है। नेक्स्ट है हमारे जो जब हम सांस लेते हैं तो उस क्रिया को हम क्या बोलते हैं? इनहेल करना। और जब हम सांस छोड़ते हैं तो उस क्रिया को हम एक्सहेल करना कहते हैं। नेक्स्ट है कफिंग एक्सरसाइज। कफिंग मतलब खांसने की जो हम व्यायाम करते हैं। द मोस्ट कंफर्टेबल पोजिशन इन विच टू कफ इज सिटिंग अपराइट। जो हमारी सिटिंग पोजीशन है वो सबसे बेस्ट पोजीशन है कफिंग एक्सरसाइज करने की। होल्ड ए पिल्लो और रोल्ड अप ब्लैंकेट, दिस मे मेक कफिंग ईजियर। कफ को ईजी करने के लिए, कफिंग को ईजी करने के लिए हम पिल्लो ले सकते हैं या कोई रोल्ड ब्लैंकेट का उपयोग कर सकते हैं। व्हेन पेशेंट कफ, रिलैक्स नेक एंड शोल्डर्स, कफ फ्रॉम बेली नॉट फ्रॉम थ्रोट। जब भी कोई पेशेंट कफ कर रहा है तो उसके नेक को और शोल्डर को रिलैक्स करना है और पेशेंट को बोलना है कि जब आप खांसी करोगे तो आपने पेट पे अपना जोर देना, ना कि गले पे। नेक्स्ट है बेंडिंग नीज में ऑल्सो मेक कफिंग मोर कंफर्टेबल। अगर नीज को हम मोड़ते हैं उससे भी क्या होता है कि कफिंग जो है ज़्यादा आरामदायक हो सकती है। कफ 2 or 3 times देन रेस्ट। खांसी सिर्फ 2 या 3 टाइम करनी है और उसके बाद रेस्ट करना है। नेक्स्ट है ब्रीदिंग एक्सरसाइज। ब्रीदिंग एक्सरसाइज हम कैसे करते हैं? सिट और स्टैंड विथ यूर एल्बो स्लाइटली बैक। या तो हम खड़े होके या बैठ के ये एक्सरसाइज कर सकते हैं। और जब हम बैठेंगे या खड़े होके एक्सरसाइज करते हैं तो जो हमारी एल्बो है वो थोड़ी स्लाइटली पीछे को होनी चाहिए। सेकंड स्टेप क्या होगा? इनहेल ए डीप ब्रीथ, एक लंबी सांस लेनी है उसको। थर्ड स्टेप क्या होगा? होल्ड यूर ब्रेथ, अपनी सांस को थोड़ी देर के लिए रोकना है, उसके बाद उसको एक्सहेल करना। एक्सहेल मतलब कि सांस को बाहर छोड़ना। थैंक यू।